सत श्री अकाल जी, मेरा नाम है हरप्रीत सिंह, तुसी देख रहे हो अपना बिजनेस हरप्रीत सिंह। प्लीज़ मेरे चैनल में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अज पहुंचे हैं आप अमृतसर की मंडी, घ्यो मंडी, ठीक है। यह जी रोड हैगी तो हमने दिखाई वो हैगी अपने गोल्डन टैंपल वाली गली, मतलब कि एयर गन पॉइंट वाले को। तो आओ इन्हों को देखते हैं कि इन्हों को गन्स मिलती वा। यह है अमृतसर, यह हैगी दरबार साहब वाली रोड। आपने सर को जी एयर गन्स है वा, ठीक है, इन्होंने कोई भी इस्तेमाल कर सकता वा। आगे मेन मालिक आ जड़िया गन्स है वा, सारिया सारिया आ मेन ऑनर ने सर अपने जेडे, इन्होंने हम परमिशन दी। तो सर कहते एक बार शॉप भी बना लो। तो आ जड़िया गन्स है वा, सारिया सारी एयर गन्स है वा, ठीक है। तो बाकी आप सर को पूछते हैं कि कुछ है। सर सत श्री अकाल भाजी, सत श्री अकाल जी, की हाल चाल जी? बस बहुत वधिया सर, बहुत। तो सर अपनी शॉप का नेम दस सकते जी? सर मेरी शॉप का नेम है संधु एयरगन शॉप। ओके। और गोल्डन टैंपल वाला रस्ता जिहड़ा मेन पार्किंग नू फ्लाईओवर जांदा वा, फ्लाईओवर दे थल्ले शॉप आ बीके स्कूल दे बिल्कुल ओपोजिट। ओके। और इनू शेरां वाला गेट भी बोल दे। ठीक है। तो सर तुहाडा मोबाइल नंबर? सर मेरा मोबाइल नंबर है 9884-58079। ठीक है सर। तो सानू कोई गन्स दिखा सकते सर? बिल्कुल सर, मेरे को जिहड़ी नॉर्मल तो नॉर्मल एयरगन आ वह बेसिक सब तो घट प्राइस दे विच 1000 तो स्टार्टिंग हो जाती है जी। okay. और इनू इस तरह लोड करीदा, ये 0.177 का पैलेट लगता वा। okay. और अगर तुसी ये साउंड बढ़ाना चाहते हो जिवें रेल गन वांगू साउंड भी करे, तो वो वास्ते एक एक्स्ट्रा बुलेट भी आती है। okay. तो तुसी ये अगे लगा के फायर करोगे तो पूरा रेल गन वर्गा साउंड बन जाएगा। बट वो कोई हार्मफुल नहीं है, कोई किसी तरह की डेंजर नहीं है। ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਐਜ ਏ ਕਿਤੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਊਂਡ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਜੀ ਸਰ। ਅਤੇ ਸਰ ਆਹ ਕਿਹੜੀ ਗੰਨ ਹੈਗੀ ਸਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਸਰ ਇਹ ਬਲੈਂਕਾ ਦਾ ਏਅਰ ਪਿਸਟਲ ਹੈਗਾ ਵਾ, ਇਹ ਮੇਡ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਵਾ। ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਨਲੋਕ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੁਸ਼ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਲੋਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਬਟਨ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਦੋ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ। ਨੀਚੇ ਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਪੁਆਇੰਟਰ ਦਾ ਪੈਲਟ ਪੈਂਦਾ ਤਿੱਖੇ ਵਾਲਾ, ਔਰ ਉੱਪਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਬੀਸ ਪੈਂਦੀਆਂ 0.177 ਦੀਆਂ। 18 ਪੈਲਟਸ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਸਟੋਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਓਕੇ। ਔਰ ਇਹਦਾ ਸੇਫਟੀ ਲੋਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੀ ਸੇਫਟੀ ਟਰਿਗਰ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇੱਧਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਟਰਿਗਰ ਫਾਇਰ ਹੋਏਗਾ। 18 ਸ਼ੋਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਇਹਦੀ ਸਾਊਂਡ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਇਰ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਰੇਂਜ ਆ ਲਗਭਗ 90 ਫੀਟ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਪੈਲਟ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ। ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਹਿੱਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਖਲੋਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਸਰ? ਸਰ ਬਿਲਕੁਲ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਫੇਸ ਵਗੈਰਾ 'ਤੇ ਜਾਂ ਬਾਡੀ 'ਤੇ ਕਿਤੇ ਵੱਜੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡੈਮੇਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵਾ, ਬਲੱਡ ਵਗੈਰਾ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਐਜ਼ ਅ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਪਰਪਸ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਟੈਰਿਸ 'ਤੇ ਜਾਂ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ, ਕਿਸੇ ਵੱਲ ਕਰਕੇ ਨਾ ਚਲਾਓ, ਕਿਸੇ ਬਰਡ ਵਗੈਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਹਿੱਟ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਹਿੱਟ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ। ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਬਰਡ ਵਗੈਰਾ ਉਹਦੀ ਡੈਥ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਮਰ ਵੀ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਆਹ ਸਰ ਆਹ ਕਿਹੜੀ ਗੰਨ ਹੈਗੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਸਰ ਇਹਨੂੰ CO2 ਏਅਰ ਪਿਸਟਲ ਬੋਲਦੇ ਆ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਲਾਇਸੈਂਸ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਵਿਦਆਊਟ ਲਾਇਸੈਂਸ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਓਪਨ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ CO2 ਸਿਲੰਡਰ ਆਉਂਦਾ ਵਾ, CO2 ਸਿਲੰਡਰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਸਿਲੰਡਰ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਸਿਲੰਡਰ ਹੁੰਦਾ ਸਰ, ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਜੈਕਟ ਕਰ ਦੀਦਾ ਵਾ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦੀਦਾ ਵਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਾਰਬਨ ਡਾਈਆਕਸਾਈਡ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬਣਾਉਂਦੀ ਆ। ਓਕੇ। ਪਲੱਸ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਿਲੰਡਰ ਲਗਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੀ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਨਿਕਲਦੀ ਆ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਰਾਊਂਡ ਪੈਲਟਸ ਦੇ 0.177 ਦੇ ਫਿੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਓਕੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ 10 ਰਾਊਂਡ ਇਕੱਠੇ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਓਕੇ। ਔਰ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲੰਡਰ ਆ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 80-90 ਸ਼ੋਟਸ ਚਲਾਉਂਦਾ ਵਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੀ ਪਾਵਰ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ। ਸਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਕਿੰਨੀ ਕੋਸਟ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਸਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਡਲ ਹੈਗਾ ਵਾ ਇਹ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 38,000 ਦਾ ਵਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਮਾਡਲਸ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਲਗਭਗ 35,000 ਦਾ, 38,000 ਦਾ, 40-42 ਹਰ ਰੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਮ ਓਰੀਜਨਲ ਲੁੱਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਇਹ ਮੇਡ ਇਨ ਤਾਇਵਾਨ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਅੱਛਾ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੁੰਦੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਲਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 0.177 ਦਾ ਹੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੀ ਨੋਰਮਲ ਗਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਣਾ ਉਹੀ ਪੈਲਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੈਣਾ।
बट ए वा कि तुम मल्टीपल पैलेट्स कट्ठे चला सकते हो और तुसी इनू वधिया लुकअप बनी हुई है। मटीरियल काफ़ी वधिया हुंदा इहदा और देखण वाले नू पूरा लगता कि जिवें रियल गन वर्गा है, बट इहदी साउंड पूरी रियल गन वर्गी नहीं हुंदी। ओके, इहदी साउंड जिहड़ी है नॉर्मल ही हुंदी है, बहुत ज़्यादा साउंड नहीं हुंदी। सिर्फ यह सिलेंडर जदों गैस रिलीज़ करता वा सिर्फ उसकी ही आवाज़ हुंदी है, बाकी कोई रियल गन वर्गी साउंड नहीं हुंदी। सेम सर, ये कौन सा मॉडल है वा? सर ये भी सी ओ टू एयर पिस्टल आ। ओके, इनू तुसी फुल लोड कर सकते हो। ओके, और बहुत वधिया तरीके नाल इहदा चलदा वा, बट ये हली सी ओ टू सिलेंडर नहीं लगा इस करके वर्क नहीं कर रहा। जो तुसी इहदे विच सिलेंडर लगाते हो तो फिर वर्किंग दे विच आ जांदा। और इहदी मैगजीन आ इहदे विच 16 सारियां एयर राइफल्स आ। ओके, और इहदे विच काफ़ी तरीके दे मॉडल्स अवेलेबल आ, सब इंडियन एयर राइफल्स आ। ओके, इहदे विच भी 0.177 दा पैलेट पै जाएगा। ओके, प्लस इहदे विच अगर तुसी इहदी साउंड ज़्यादा तो बुलेट आंदी है जिहड़ी मैं तुहानूं पहले भी दस्सिया सीगा, वो अगे इहदे बुलेट लगा के फायर करोगे तो पूरा रेल गन जिन्नी साउंड इहदी बन जांदी है। जी सर, एक खोल के दिखा सकते हो? बिल्कुल सर, इहनूं तुसी इस तरीके नाल, ब्रेक बैरल है, इहनूं बैरल नूं पुश करना वा। Okay, और डाउन कर देना है, लोड हो जाती, फिर ये पैलेट स्टोर करके इनू उपर चक देना। जे तुसी सिर्फ निशाना लगाना वा तो तुसी बस इनू सीधा फायर कर दो, और अगर ये जी साउंड वधानी है पैलेट पान तो बाद अगे बुलेट आती है वो लगा दो। ओके, वो बुलेट पैलेट बुलेट नू हिट करेगा तो यह साउंड क्रिएट करेगी। ठीक है जी, ये स्टार्टिंग मॉडल है, ये होर तरीके दे काफ़ी मॉडल आते हैं, डबल बैरल आती है, उस तो बाद फाइबर बट भी आती है। जे तुहानू ज़्यादा साउंड वास्ते चाहिए है कि जिदी होर ज़्यादा साउंड होवे, ज़्यादा प्रेशर होवे, वो भी मिल जाएगी। बाकी ये होर काफ़ी वैरायटी है, तुहाडे पिछे भी लगी हुई है। तो सर एक क्वेश्चन पूछना चाहना, इन्हें इन्हें गन्स नूं चलाउण वास्ते की गल अपना लाइसेंस लेना पैंदा? नहीं सर, 0.177 तकर कोई लाइसेंस इशू नहीं है। ओके, 0.17 तो उपर साइज जाएगा पैलेट का बुलेट का, तो तद लाइसेंस लैन की लड़ है। सब गन्स के 0.177 का पैलेट पैना, और सब गन्स जड़िया वा 20 जूल्स एनर्जी एक होंगी है पावर, उस तो घट की रेंज में 20 जूल्स तो घट ने सारिया गन्स, सब एयर गन्स इंडिया के 20 जूल्स तो उपर जाएगी, फिर वो वास्ते लाइसेंस रिक्वायरमेंट होंगी है, इन्होंने वास्ते कोई लाइसेंस रिक्वायरमेंट। हैव ए नाइस डे एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, जो कंटिन्यू जरूर बजाया करो। थैंक यू।